हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आरतीस किचन में। आज हम सीखेंगे केर के 2 टाइप्स के अचार। केर को आप अचार डाल के भी खा सकते हैं और हल्दी और नमक में सोक करने के बाद थोड़े दिन के बाद उसमें से निकाल ले तो ऐसे भी आप खा सकते हैं। और इसकी तो सब्जी भी बड़ी अच्छी बनकर तैयार होती है, तो आप इसको सब्जी में भी खा सकते हैं। केर खाने के बहुत सारे फायदे हैं। ये हमारी बॉडी की डाइजेशन सिस्टम को एक्टिव करता है और सर्दी खांसी जैसे डिशेज में बहुत फ़ायदेमंद साबित होता है। यहाँ पर मैंने 500 ग्राम्स केर लिए है और इसके जो बड़े बड़े डंठल है उसमें से हमें जो नहीं चाहिए आधे डंठल इसके हमें काट के अलग कर लेने हैं। पानी में डाल के हमें इसके ऊपर जो धूल मिट्टी है वो मसल कर निकाल लेनी है। और केर को हमें 2-3 साफ पानी से धो लेना है। केर हमारे अच्छे से साफ हो गए हैं। इसको हम एयर टाइट एक डिब्बे में भर लेंगे। मैंने केर को भिगोने के लिए यहाँ पे आम का खट्टा पानी लिया है। अगर आपके पास ये खट्टा पानी नहीं है तो आप सादा पानी भी यूज़ कर सकते हैं, पर आपको हल्दी और नमक की मात्रा बढ़ानी रहेगी। मैं केर को भिगोने के लिए इसमें डाल रही हूँ थोड़ा खट्टा पानी और 1 टेबलस्पून हल्दी और 1 टेबलस्पून नमक। मेरे खट्टे पानी में पहले से ही नमक और हल्दी है तो मैंने थोड़े थोड़े ही डाले हैं। आपके पास खट्टा पानी न हो तो आप इसकी मात्रा अपने टेस्ट के हिसाब से बढ़ा के डालें इसमें। और बाकी का मैं सादा पानी यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि हमें केर को भिगोने के लिए उसके ऊपर तक आ जाए उतना पानी डालना है और इसके ऊपर फूग जमा ना हो, बैक्टीरिया जमा ना हो, इसलिए हमें 1 नींबू के छोटे पीस करके ऊपर डाल देने हैं। और फिर 10 से 12 दिन हमें इसको बंद करके ऐसे ही डिब्बे में रख देना है। पर आपको ये बात ज़रूर याद रखनी है कि उन दिनों में हमें हर दिन 2 बार इसको स्पून की मदद से हिला लेना है। बारह दिन हो गए हैं मैंने केर को भिगोए हुए। तो अब हम इसको डिब्बे से निकाल के साफ पानी से धो लेंगे। मेरे सारे केर मैंने अच्छे से धो लिए हैं। अब इसको एक साफ सूते कॉटन के कपड़े में सूखने के लिए निकाल लेंगे। अचार बनाने के लिए केर को हमें सुखाना बहुत ज़रूरी है। आधा घंटा हमें केर को ऐसे फैन के नीचे रख के सुखा लेना है। केर हमारे सूख के रेडी हो गए हैं। अब हम इसका अचार बनाएंगे। मैंने जो केर लिए हैं उसमें से 2 भाग किए हैं और 1 भाग का हम अचार बनाएंगे। ये मैंने 100 ग्राम्स स्प्लिट मस्टर्ड सीड्स लिए हैं और इसको हमें मिक्सर ग्राइंडर में डाल के थोड़ा थोड़ा ही पीस लेना है। मिक्सर जार के अंदर इसको डाल के पल्स मोड में 4 से 5 बार अगर पीसेंगे तो अच्छे से ये पीस के रेडी हो जाएंगे। फिर उसमें डालेंगे 1 टेबलस्पून नमक, ½ टीस्पून हींग, 1 टीस्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून पीसी हुई सौंफ का पाउडर और प्रिजर्वेटिव के हिसाब से 1 नींबू का जूस निकाल कर डालेंगे और 2 से 3 टेबलस्पून मूंगफली का ऑयल डालेंगे।
सभी मसाले एक साथ मिक्स करें अच्छे से। आपको इसका अगर तीखा वाला अचार बनाना है तो आप इसमें मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं और इसमें मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। मसाले सारे हमारे मिक्स हो गए हैं। अब हम इसके अंदर हमारे 250 ग्राम केर है उसको डालेंगे और स्पून की मदद से अच्छा सा मिक्स करेंगे। सभी मसाले आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो रेडी है हमारा मसाले वाला केर का अचार। अब हम केर का दूसरा अचार बनाएंगे, पर उसके अंदर हमें मसाला नहीं करना है। यहाँ पर मैंने 250 ग्राम केर लिए हैं और उसमें डालने के लिए आम का खट्टा पानी मैंने लिया है। एक बाउल खट्टा पानी इसमें डालें। वन टीस्पून हल्दी पाउडर डालें और 1 टीस्पून नमक डालें इसमें और स्पून की मदद से सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लें। तो रेडी है हमारा खट्टे पानी वाला केर का अचार। 2 दिन हमें इसको बाहर रखना है, फ्रिज में नहीं रखना है। और 2 दिन के बाद सभी मसाले अच्छे से उसके ऊपर चढ़ जाए, फिर इसको हमें फ्रिज के अंदर रख देना है। अगर आपको इसे फ्रिज में नहीं रखना है और बाहर रखना है तो आप इसमें थोड़ा सा विनेगर और ऑयल की मात्रा थोड़ी ज़्यादा करके डालेंगे तो ये फ्रिज के बाहर भी बहुत ही अच्छा रहता है।